Pakistan has played a double game for years. They work with us at times, and they also harbor the terrorists that attack our troops in Afghanistan. That game is not acceptable to this administration. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے ایک غیر سنجیدہ ٹویٹ کا جاری ہونا افسوسناک ہے۔ 9/11 کے بعد سے اب تک سب سے بھاری قیمت صرف پاکستان نے ادا کی ہے۔ 17 برس سے ہم ایک ایسی جنگ میں الجھے ہوئے ہیں جو بنیادی طور پر ہماری جنگ نہیں تھی۔ 2001 میں یہاں آمریت کی بجائے جمہوری حکومت ہوتی تو وہ اپنی خدمات کبھی نہ بیچتی۔ پولیشن سپورٹ فنڈ کو امداد یا خیرات کا نام نہ دیا جائے اور ہمیں ایسے فنڈ کی حاجت بھی نہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں ہوں جاسمین منظور اینڈ ویلکم ٹو دی شو۔ یہ تھے سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب، جنہوں نے جواب دینے کی کوشش کی ٹرمپ کے اس ٹویٹ کی، جس کے بعد ایک کے بعد ایک ٹویٹ آتی رہی، جس میں صرف پاکستان نہیں، پاکستان کے ساتھ فلسطین اور اس کے ساتھ ساتھ نارتھ کوریا کو بھی شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ اور یہ وہ پالیسیز ہیں جو ڈیورنگ دا کیمپین ڈونلڈ ٹرمپ ان کے اوپر اجتماعی طور پر انہیں باقاعدہ الیکشن لڑا اور یہ کہا کہ اس کے امریکہ کے اندر ایک ہارڈ کور تھاٹ پایا جاتا تھا جس کو دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کہا گیا، لیکن اس کے اندر ایک ایسی قوت پائی جاتی تھی، ایک تھاٹ پایا جاتا تھا جس کو پوری دنیا کے خلاف اکسا کر یہ باقاعدہ کیمپین لڑی گئی اور اس الیکشن کو جیتا گیا۔ پوری دنیا کو اس کے نتائج آنے کے بعد اس بات کا احساس ہوا، بیکاز میجورٹی آف دا لوگ تو یہ سوچ رہے تھے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جیتیں گے ہی نہیں، لیکن امریکہ نے یہ ثابت کیا کہ انہوں نے ایک ایسے شخص کو چنا، اور ظاہر سی بات ہے ان حالات میں چنا جب وہ یہ سمجھتے تھے کہ وہ نہ صرف عراق، افغانستان بلکہ دنیا کے جس جس خطے میں انہوں نے اپنی افواج بھیجی وہاں سے باڈی بیگز آتے رہے۔ افغانستان وہ ٹیریٹری ہے جہاں سے امریکہ کے ساتھ کولیشن فورسز اور بہت سارے جو آپ اگر ہسٹری پڑھیں تو آپ کو ہسٹری یہ بتائے گی کہ اٹس اے ٹیریٹری دیٹ نوبڈی ہیز وان۔ افغانستان از رائٹ ناؤ، میں یہ کہہ سکتی ہوں، رینڈملی نوبڈی از لینڈ، بیکاز وہاں کون رول کر رہا ہے، وہاں کس کی فورسز زیادہ ہیں، وہاں گورنمنٹ نام کی کوئی چیز نہیں ہے، اور یہ جنگ جو امریکہ ہار رہا ہے یہ ملبہ ظاہر سی بات ہے وہ کسی پر ڈالنا چاہتا ہے، اور کنوینئنٹ جو ٹارگٹ ہے وہ پاکستان ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ نواز شریف صاحب نے جب یہ باتیں بولی تو آمریت کے حوالے سے انہوں نے بولا پتہ نہیں ہم کس کی جنگ لڑ رہے تھے، یہ کر رہے تھے، وہ کر رہے تھے۔ آنند فن وہ 17 سال پیچھے چلے جاتے ہیں، لیکن ان کو پچھلے 9 سال کی جمہوری حکومتیں نظر نہیں آتی۔ پرویز مشرف ظاہر سی بات ہے ایک فون پر گر گئے، ڈھہ گئے، جو بھی انہوں نے کیا 9/11 کے بعد، اٹ از گون ان دا پاسٹ، ہم نے وہ اس کا ہم خمیزہ بھگت تو رہے ہیں۔ بٹ بہرحال نواز شریف صاحب کیا یہی بات کہنے کے لیے آئے تھے؟ لیکن اس کے بعد جو انہوں نے باتیں کی وہ واضح موقف تھا، جو کہ نہ صرف ڈان لیکس تھا بلکہ شاید جمہوری حکومت کا یہ موقف ہے، کیا عباسی صاحب کی کابینہ کا یہ موقف ہے، کیا نواز شریف یہ موقف دینا چاہتے تھے اس وقت اسٹیبلشمنٹ آف پاکستان کو؟ لیکن آج اس موقع پہ انہوں نے یہ باتیں کر کے ڈونلڈ ٹرمپ کے اس موقف کو انڈورس کیا پاکستان میں بیٹھ کر، جو وہ وہاں سے کہہ رہے ہیں۔ جسٹ سنیں ذرا وہ کیا کہہ رہے تھے۔ بڑی دل سوزی اور درد مندی کے ساتھ کہتا رہا ہوں کہ ہمیں اپنے گھر کی خبر ضرور لینی چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ دنیا ہمارے بارے میں منفی سوچ کیوں رکھتی ہے۔ لیکن میرے اس درد مندانہ مشورے کو نہ صرف نظر انداز کیا جاتا رہا بلکہ اسے کبھی ڈان لیکس اور کبھی کوئی اور نام دے کر میری حب الوطنی پر سوال اٹھائے گئے۔ ویلکم بیک، یہ آپ نے سنا، ہمیں اپنے گھر کی خبر لینی چاہیے، کس سے کہہ رہے ہیں آپ؟ 4.5 سال حکومت میں تھے، آپ نے کہا ڈان لیکس کے بعد حب الوطنی کا الزام لگایا، آپ کا واضح اشارہ فوج پاکستان پہ، آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ڈان لیکس میں جو لکھا گیا تھا وہ بالکل سچ تھا، یعنی کہ آپ چاہتے تھے اور آپ یہ کہتے ہیں اور آج آپ دنیا کو یہ کنونس کرنا چاہتے ہیں کہ آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان سے دہشت گردوں کا صفایا ہو، لیکن یہ نہیں چاہتے۔ یعنی کہ فوج چاہتی ہے کہ کچھ گڈ طالبان ہو، کچھ بیڈ طالبان ہو، کچھ لوگوں کو مارا جائے، کچھ کو پالا جائے، کچھ کو رکھا جائے،
जाहिर सी बात है क्योंकि घर की खबर तो उन्हीं को नहीं होगी और नेशनल सिक्योरिटी के इजलास के बाद और डॉन लीक्स के मामलों के बाद क्या कुछ हुआ वो सब आपके सामने है। लेकिन नवाज शरीफ साहब का इस वक्त ये कहना ये इस चीज को बिल्कुल निगेट करता है जब वो ये कहते हैं कि ज़र्बे हज़्म हमने किया, हमने ये किया, हमने बड़ी कुर्बानियां दी, हमने सब कुछ ठीक किया। नहीं, आपने कुछ नहीं ठीक किया। माजत के साथ, आप उनसे बात करना चाहते थे, आपने फौज के जहाज भेजे, आपने फौज के हेलीकॉप्टरों में वहां बात करने के लिए भेजा, आपने समी अल हक साहब को डाला, आपने बहुत कुछ करने की कोशिश की, लेकिन क्योंकि पाकिस्तान की किस्मत में वो एक बुरा दिन लिखा था इसलिए वो एपीएस का वाकया हो गया। अगर वो ना होता तो शायद आप में भी इतनी जरूरत ना होती कि आप ये करते जो आपने किया। पाकिस्तान ने बहुत कुर्बानियां दी लेकिन हमारा मौकिफ कोई नहीं मान रहा, तो क्या इसमें मैं फौजे पाकिस्तान की गलती मानूं या मैं उस 9 साल जमहूरी हुकूमत की गलती मांगू जो पूरी दुनिया को ये कहते हैं कि पाकिस्तान में जमहूरियत है लेकिन पाकिस्तान का वो मौकिफ दुनिया को मनवाने में कामयाब नहीं हुए, इसलिए क्योंकि वो तो अपनी मुश्किलों में घिरे हुए। जाते जाते अब्बासी साहब को एक मशवरा भी दे गए, लेकिन मशवरा उसको दे रहे हैं जो 4 दिन पहले आया, जो 4.5 साल तक बैठा रहा, खुद वजीर खारजा, खुद वजीर आजम, हर चीज का मालिक, वो क्या कह रहे हैं जरा सुन ले और ब्रेक ले। मैं वजीर आजम शाहिद खान अब्बासी से ये भी कहना चाहूंगा कोई ऐसी हिकमत अमली वजह करें जिससे हमें अमरीकी इमदाद की हाजत बाकी ना रहे। वेलकम बैक, हमें ज्वाइन किया सेनेटर कामिल अली आगा साहब ने, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के, डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा तहरीक इंसाफ की एक सीनियर मेंबर है, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर रह चुके हैं, नमाला नयाजी साहब मेंबर है पंजाब असेंबली के, पीएमएलएन के सीनियर मेंबर है। बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। सेनेटर कामिल अली आगा साहब, आज की जो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी इससे क्या मैं दो चीजों को वाजे तौर पर आप ये समझू कि आज मान लिया गया है? लाडले की इलेक्शंस की बात बाद में करेंगे, पहले तो ये बता दें कि क्या मैं ये पता चल गया कि डॉन लीक्स वो मौकिफ था जो नवाज शरीफ साहब का था, यही वो मौकिफ था जिसकी आज उन्होंने बाकायदा तौर पर ही एक्सेप्टेड इट, तस्दीक की उन्होंने? जी देखो जैसमीन, इसमें कोई शक नहीं है कि वो कंसंट्रेट करते हैं अपने उस मौकिफ पे जो डॉन लीक का नैरेटिव था, वो उसको इंडोर्स कर रहे थे और ये कह रहे थे कि मैं ये कोशिश करता रहा, बड़ी दर्दमंदी से कोशिश करता रहा कि इनको समझा दूं कि अपने घर को ठीक कर लो, अपने अंदर जो गुड तालिबान है और बैड तालिबान है उनको उनका डिफ्रेंशिएशन खत्म कर दो, लेकिन ये नहीं माने, मैं तो कोशिश करता रहा हूँ। हालांकि ये वही शख्स है बदकिस्मती से जो उसामा बिन लादेन से, आपको पता है याद होगा कि फ्रंटियर पोस्ट के मालिक ने जिस तरीके से सारी चीजें बता दी कि इन्होंने 1 अरब 50 करोड़ रुपया जो है तालिबान के सरबरा उसामा बिन लादेन से सऊदी अरब में वो पाक धरती पे मौजूदगी में वहां पे उसके उसके पाँव को हाथ लगा के गोडे गिटों को हाथ लगा के मिन्नत तल्ला करके वो 1 अरब 50 करोड़ रुपया लिया और किसके लिए लिया, इन तालिबान को प्रमोट करने के लिए लिया, इसी ये जो बैड तालिबान है उनको प्रमोट करने के लिए नहीं, लेकिन सेनेटर साहब मुझे समझ में नहीं आ रही आज ये मौकिफ देने की क्या जरूरत थी, मतलब कि क्या चंद कहना चाहते हैं वो इंटरनेशनल वर्ल्ड को और स्पेशली सऊदी अरेबिया से वापस आने के बाद ये कहने का क्या मतलब था कि जी मैं तो दर्दमंदाना अपीले करता रहा? अगर आप दर्दमंदाना अपीले करते रहे, आपके पास 2/3 मेजोरिटी है, आप सुप्रीम कोर्ट को आके दिखा रहे हैं, आप लोगों को आके दिखा रहे हैं, आप मीडिया को आके दिखा रहे हैं, भाई तो आके दिखाए ना फौज को। ये उसी के चेले हैं, वो जो नेक्सस बना हुआ है डोनाल्ड ट्रंप का, मोदी का और इसराइल का और अफगानिस्तान का, ये उस नेक्सस का हिस्सा है और ये साबित कर रहे हैं कि मैं इनकी इनके फरमुदात पर अमल करना चाहता था लेकिन मुझे उन फरमुदात पर अमल दरामद करने का मौका नहीं दिया गया। और ये अपनी वजाहत उन्हीं अल्फाज में जो डॉन लीक के अपना अल्फाज से वो इंडोर्स कर रहे हैं, वाज़े अल्फाज में इंडोर्स कर रहे हैं और ये इनका नैरेटिव जो है ये समझते हैं कि ये प्रवेल कर चुका है और मेरी मदद के लिए डोनाल्ड ट्रंप आएगा, मोदी आएगा और वही लोग जो इस मुल्क के दुश्मन है उनके नैरेटिव को ये प्रमोट करते चले जा रहे हैं
और ये अपनी बच्चा किसी बात में समझते हैं कि पाकिस्तान के ऊपर कोई स्ट्रेटेजिकल स्ट्राइक हो, कोई हमले हो, पाकिस्तान ऐसी मुसीबत में जंग की हालत में मजबूत चला जाए और अफवाज पाकिस्तान इनामुल्लाह नियाज़ी साहब ने ये पूछना चाहिए। अच्छा, फौज पाकिस्तान इनके साथ बार्गेन करे, ठीक है। इनामुल्लाह नियाज़ी साहब उनके राजों की बात करेंगे, लेकिन एक टू थर्ड मेजोरिटी से इलेक्टेड ऑल पावरफुल प्राइम मिनिस्टर, वो ये कह रहे हैं मैं दर्द बंदाना अपीले करता रहा, अपना मौकिफ देता रहा तो मेरे हुबुल वतनी पर शक किया। मतलब अब दो मौकिफ है ना, या प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ फॉर्मर जो है वो ठीक हो सकते हैं उनका मौकिफ, या फिर एस्टैब्लिशमेंट का मौकिफ, दोनों मौकिफ तो ठीक नहीं हो सकते। या डॉन लीक्स ठीक थी या नहीं ठीक थी? देखें जैस्मीन, अभी जो आगा साहब जो माशाल्लाह गर्दान फरमा रहे थे और गर्दान इन्होंने रटी रटाई गर्दान आती है इनको और उसी गर्दान पे ये सारा टीवियों के चैनल्स को फीड करते हैं बेचारे। बात यह करने वाली के जो मियां नवाज शरीफ साहब ने जो इस पैराए में बात की है और जो साइंस उसके पीछे है उसको समझने की जरूरत है, अपने अपने अंदाजे लगाने की जरूरत नहीं है, एक बात। दूसरी बात यह है कि ये आगा साहब जो बना रहे हैं अपने अंदाजे लगा रहे हैं कि मोदी का ये हो गया, फलां का ये हो गया, इन्हें कहें जरा तामुल से काम लें। आप माशाल्लाह वक्त आपका ना आएगा ना है ना रहा है, जो वक्त थोड़ा सा गुजारा है। जस्मीन, देखने की बात यह है कि ये सारे हालात मामलात ये कहां से शुरू हुए, किस तरीके से आए और किस तरीके से इस मुल्क पे मुसल्लत हुए, राइट फ्रॉम दी जियाउल हक रिजीम, मुशर्रफ रिजीम, किस तरीके से आए, कैसे आए और किस तरीके से हम इस चीज के अंदर फंसते गए और इस मुल्क को फंसाते गए। ठीक, आज अगर मियां नवाज शरीफ साहब इस चीज को अपने घर को दुरुस्त करने की बात कर रहे हैं तो मैं नहीं समझता कि उस पर कोई इतराज की बात है या कोई बहुत बड़ा हवा क्रिएट हो गया है। मियां नवाज शरीफ साहब ने बात की है वो ये की है, हमें अपने चीजें वो दुरुस्त करनी चाहिए जो हमने गलत की है। कौन सी? उन्होंने कहा हमें अपनी खबर, उन्होंने कहा शर्म वाली चीजें, अपने जौल हक वाली चीजें, जौल हक को डैडी कहते थे लेकिन छोड़े वाली चीजें, ये बताएं वो कह रहे हैं हमें अपने घर की खबर लेनी चाहिए, क्या मतलब क्या इस बात का? यही चीजें हैं ना कि जो हमारे डिक्टेटर साहबान ने बैठ के इस मुल्क के साथ की है उसकी बात हो रही है। सर पिछले 9 साल से जमहूरी हुकूमत खत्म हो गई ना, मुशर्रफ के जमाने का बच्चा भी बड़ा होके जवान होके बालिग बन के वोटर बन गया है, तो ये जो 8-9 साल से जो हालात भी जवान हो चुके हैं ना, जस्मीन बीबी हालात भी जवान हो चुके हैं, मुशर्रफ दौर के हालात भी आज जवान हो चुके हैं और पूरी तरह इस मुल्क के साथ जोर आजमाई कर रहे हैं। बात सिर्फ ये करने वाली है मियां नवाज शरीफ साहब के बयान को आगा कामिल अली आगा साहब के पराये में मत लें। कामिल अली आगा साहब तो जो एक्चुअल बात है उस पराये में लें। वो क्या है सर, मुझे अंदाजे मत लगाएं। नहीं, मैं अंदाजे नहीं लगा रही। अंदाजे मत लगाएं। फिर वही बात, मैं अंदाजे नहीं लगा रही, उन्होंने जो कहा है मैंने आपको सुना दिया। उन्होंने कहा जी मेरे पे मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है कि जो फौजी डिक्टेटरों की हुकूमत में जो कुछ हुआ है इस मुल्क के साथ हुआ है और जो हालात उन्होंने दिए आज वो जवान हो के जोर आजमाई कर रहे हैं हालात। डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहब, आप इस वाकिफ की तायद करती हैं, आप एग्री करती हैं इससे कि ये उनकी तरफ इशारा था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जैस्मीन, ये बदकिस्मती है कि आज जो पाकिस्तान जिस लहज पे खड़ा है और जिस तरह के हालात का हमें सामना है और जो एक्सटर्नल इंटरनल सिक्योरिटी चैलेंजेस जिससे ये कौम गुजर रही है, इस वक्त जो नैरेटिव होना चाहिए, नवाज शरीफ की हुकूमत है, 4.5 साल वो प्राइम मिनिस्टर रहे और वजीर खारजा भी रहे इस मुल्क के, तो उनको इस वक्त कौम को यूनाइट करना, ना कि वो मुंतशिर करें। ये नैरेटिव जो नवाज शरीफ ने आज बयान किया ये वो मोदी और ट्रंप का नैरेटिव है। यही बात मोदी कहता है, यही बात ट्रंप ने कही और आज वही मियाँ साहब ने वही गठजोड़ जो है उसी को मजबूत किया और इंडिकेट किया कि मियाँ साहब ने पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात सूरत हाल है उनको सुप्रीम नहीं समझा। उन्होंने आज भी अपनी जात को सुप्रीम रखा, अपने पॉलिटिकल इंटरेस्ट को उन्होंने मार्केट किया, नेशनल इंटरेस्ट आज भी उनकी प्रायोरिटी में नजर नहीं आया। आज उन्हें एक स्टेटमेंट शिप का मुजाहरा करते हुए पाकिस्तान का लीडर बन के बात करनी थी, आज फिर उन्होंने लीडर बन के बात की है। लीडर नहीं बने हैं, कौम को लीडर बन के उन्हें एड्रेस करना चाहिए था। अपना रोना, अपने सियासी मसाइल, अपने सियासी चैलेंजेस,
ये होते रहेंगे। ये पाकिस्तान है तो हम हैं, ये पाकिस्तान हमारी शनाख्त है और हमें इस मुल्क का कर्जा नहीं, लेकिन क्या उनका ये कहना दुरुस्त है डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा, पिछले 9 साल से मुल्क में जमहूरी हुकूमत है, अगले 10 साल से, अगले 5 साल फिर इलेक्शन ईयर आ गया है, वो ये कह रहे हैं कि हमें हमारा कोई बयानिया मान ही नहीं रहा। भाई डॉन लीक्स इसी पर मामला खराब हो गया था ना, जो अंदर से खबरें बाहर आ गई थी कि वो ये कह रहे थे। जैस्मीन वो बयानिया किसने मनवाना था? जैस्मीन वो किसने मनवाना था? पाकिस्तान मुकदमा किसने लड़ना था? पाकिस्तान के नेशनल इंटरेस्ट को किसने प्रमोट करना था? किसने इंटरनेशनल कम्युनिटी को एंगेज करना था? बिल्कुल ठीक। किसने जो है वो कम्युनिकेशन करना था, वो वजीर खारजा करता है या प्राइम मिनिस्टर ऑफ दैट कंट्री करता है? तो 4.5 साल अगर प्राइम मिनिस्टर होते हुए, फॉरेन मिनिस्टर होते हुए वो पाकिस्तान की कौम का मुकदमा नहीं लड़ सके, वो नैरेटिव मार्केट नहीं कर सके और पाकिस्तान के जो नेशनल सिक्योरिटी ऑपरेटर्स है उस पे वो हमले करते रहे, उसको कंट्रोवर्शियल करते रहे, उसको मिलान करते रहे और आज भी इंटरनेशनल प्रेशर क्रिएट करने के लिए ये सारा नैरेटिव ब्रीथ हुआ, ये मैनेज्ड हुआ और ये सारा प्री प्लान एजेंडे का हिस्सा है। इस वक्त ये इन हालात में ट्रंप जो बात कह रहा है वो बात जो है हमारे घर से शुरू हुई हुई है, वो मियां नवाज शरीफ का नैरेटिव है जो वहाँ कम्युनिकेट हुआ। हाउस इन ऑर्डर, मुझे ये बताएंगे हाउस इन ऑर्डर क्या होता है? हाउस इन ऑर्डर में आपने सबसे पहले अपनी नेशनल प्रायोरिटी सेट करनी होती है। आपकी नेशनल प्रायोरिटीज जो है उसमें अगर करप्शन आपकी पहली प्रायोरिटी थी, अगर अदारों को कमजोर करना आपकी पहली प्रायोरिटी थी, अगर खानदानी बादशाहत को इस मुल्क में मुसलत करना आपकी नेशनल प्रायोरिटी थी, तो मुझे बताएंगे फिर हाउस इन ऑर्डर किसने ठीक करना था? ये और आपने जो कौमी इशू कामिल अली आगा साहब ये कह रहे हैं, वाकई हाउस इन ऑर्डर आज जो उन्होंने अब्बासी साहब से दरख्वास्त कर दी है, तो क्या डोंट यू थिंक वो अकाउंटेबल है? 4 साल 4.5 साल ही वॉज द फॉरन मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर, 4.5 साल में वो अगर नेरेटिव बना नहीं सके, बेच नहीं सके, तो क्या किया फिर उन्होंने? आप मुझसे पूछ रहे हैं? जी जी, मैं आपसे पूछ रही हूँ आगा साहब। देखिए जैस्मीन, मैं समझता हूँ कि ये बात आज साबित हो गई है, कोई करप्ट शख्स जो है वो अपनी मुमलकत से वफादारी नहीं कर सकता। ये तीसरी दफा प्राइम मिनिस्टर बनने वाले शख्स की गुफ्तगु थी और वो जो अब्बासी साहब को जो कुछ हदायत दे रहे थे वो तो इनका नेगेटिव जो है वो पहले से इंडोर्स कर चुके हैं। वो तो कहते हैं कि मेरा वजीर आजम तो मियां नवाज शरीफ है, मैं तो वजीर आजम हूं ही नहीं। वो क्या आगे बढ़ाएंगे बात? वो वही बात बढ़ाएंगे जो मियां नवाज शरीफ चाहेगा, जो जो उन्होंने आज नेगेटिव इंडोर्स किया है उसको ही आगे लेके चलेंगे। उससे आगे पीछे तो वो हो नहीं सकते, उनकी तो कोई मुकद नहीं है। और फिर ऊपर से उन्होंने अपने भाई को नेक्स्ट वजीर आजम जो है वो नामजद कर दिया हुआ है, उसके सर के ऊपर, अब्बासी के सर के ऊपर तो तलवार लटक रही है। वो बेचारा आगे पीछे बात कैसे कर सकता है? मैं समझता हूँ कि मियां नवाज शरीफ जो है वो इस मुल्क के लिए हकीकतन एक सिक्योरिटी रिस्क बन गए हैं और वो चाहते हैं कि इस मुल्क, मैंने पहले भी कहा, वो चाहते हैं कि इस मुल्क के अंदर जो है कोई ऐसा फसाद खड़ा हो कि मैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ बार्गेनिंग करूं। इनामुल नियाजी साहब एक बात बताइएगा, ये जो प्राइम मिनिस्टर फॉर्मर बार बार एक धमकी देते हैं कि मेरे पास ये है, पहले सुन ले जरा वो क्या कह रहे हैं, ये जरा प्लीज क्लियर कर देंगे उनको, ये बता दें आज कौम को कि आखिर ऐसे क्या उनके दिल के राज हैं जो वो बताना चाहते हैं लेकिन वो हर वक्त ये कहते हैं मैं वक्त आने पर बताऊंगा। जरा बताएं उन्होंने क्या कहा कि अगर ऐसा ना हुआ तो मैं कैसा करूंगा? कि अगर पर्दे के पीछे कि ये कार्रवाइयां ना रुकी तो मैं यहीं इस्लामाबाद में सारे सबूत और सारे शवाहद कौम के सामने रख दूंगा, गुज़श्ता 4 सालों की कहानी भी सुनाऊंगा और बताऊंगा कि यहां क्या कुछ होता रहा है। जी वेलकम बैक इनामुल्ला नियाज़ी साहब, क्या कुछ होता रहा भाई 4 साल में, हमें भी तो पता चले। जैस्मीन, ज्यादा मेरे ख्याल है भोला बनने की जरूरत नहीं है, सबको पता है क्या हो रहा है और क्या होता रहा है और क्या होगा। मैं आपको बड़ी सिंपल सी बात बता रहा हूँ कि मैं जैस्मीन आई डू एग्री विद दिस
कि आपको बाकी जो है ना आप चाहती हैं कि किसी और के मुंह से कहलवाएं, इस मुल्क में क्या क्या, क्या साजिशें नहीं हुई ठीक, और किस किस वक्त नहीं हुई ठीक, भुट्टो के रिजीम से लेके आज तक जितनी भी हुई है, जितने प्राइम मिनिस्टर तब्दील हुए हैं, वो किस तरीके से तब्दील हुए हैं वो सारी दुनिया को पता है। ये आगा साहब जो लगे हुए हैं कि फलां हो गया, ढींग हो गया, उनके फलां कर दिया, आगा साहब खुदा का नाम लें, एक लॉटरी निकली थी आप लोगों की 2002 में गद्दारी के चक्कर में, आप लोगों ने गद्दारी की मुस्लिम लीग नून के साथ, और आपकी एक लॉटरी निकल आई थी, उस लॉटरी को आपने एंजॉय कर लिया, काफी है, अब मजीद क्या लॉटरियां निकालनी है आपने, मजीद क्या बातें करनी है। लेकिन यास्मीन एक बात मैं आपको बता दूं जी, अगर जो मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा है ही मींस बिजनेस ओके, वो बिल्कुल सीरियस है इस बारे में और पूरी तरह इस बारे में एडमिट है, अगर ये कार्रवाइयां, अब मैं आपको बड़ी सिंपल सी छोटी सी बात बता दूं, ये जो जितने पीर फकीर हैं हमारे मुल्क के अंदर जिनकी हम, मैं उसी मसलक से तल्लक रखता हूं, हम दिलो जान से इज्जत करते हैं और प्यार करते हैं, मुझे जाती तौर पे दो पीर साहबान ने इन्फॉर्म किया है, ये बताया है, उन्होंने कहा है कि मुझे टेलीफोन आ रहे हैं अच्छा। कि जी आप जाके सियाल शरीफ साहब के धरने में शामिल होना है, आपने इमरान खान के धरने में यही हालत होती रही, रिजवी के धरने में यही हालत होती रही, तो ये क्या चक्कर हो रहा है, ये कौन किस मुल्क को किस नहज पे पहुंचाने की कोशिश की जा रही है, जो मैंने पहले बात की है राइट फ्रॉम जियाउल हक टू अपना मुशर्रफ रिजीम। सो ऑब्वियसली सर ये फोन कॉल सिविलियन है, ये फोन कॉल सिविलियंस तो नहीं कर रहे होंगे ना, जरा जियाउल हक को, मुशर्रफ को और भुट्टो को छोड़ देना, चार साल की कहानी पे बात करते हैं, ये बताएं कि ये फोन कॉल सिविलियंस कर रहे हैं, ये वो खुफिया हाथ है जो हमेशा करते रहते हैं, ये सिविलियन खुफिया हाथ नहीं है अच्छा। ये वो खुफिया हाथ है जो हमेशा करते रहते हैं और हमेशा इस किस्म की कार्रवाइयां इस मुल्क के साथ और सियासतदानों की किस्मत में लिखी होती हैं। ये जो आगा साहब बैठे हैं, आगा साहब की पार्टी तो डायरेक्ट उस साजिश में मुलव्वस रही है, सर, नेशनल सिक्योरिटी के इजलास 2002 में जब नेशनल मुशर्रफ की कंटिन्यू की थी उन्होंने साजिश को, छोड़ दें मुशर्रफ को, बस कर दें मुशर्रफ का रोना, अब अभी का रोते हैं ना, पिछले रोना रोए इस मुल्क को तबाह किसने किया, इस मुल्क को तबाह किसने किया, खत्म हो गया सर, अब 10 साल से तो आप लोगों के पास है, अब छोड़ दें मुशर्रफ का रोना, अब आपको तो नवाज शरीफ नहीं, 10 साल से नहीं, 4 साल की बात करें, 4 साल की बात करें, मुशर्रफ था पिछले 4 साल में, जरदारी साहब और अपना चौधरी साहबान के साथ जो हुआ है रहा है वो हमारे में ना काउंट करें, वो तो उसमें शामिल रहे हर चीज में। मैं आपको बड़ी सिंपल सी बात बता रहा हूं कि जो कुछ 4 सालों में इमरान खान के धरने से लेके आज तक जो कुछ हुआ है वो क्या उसको ऐसे ही फरगो कर दें, उसको ऐसे ही जाने दें, और इस सारी नहीं सर, आई थिंक एक सेकेंड उसको फोरगो ना करें, उसको जाने ना दें, लेकिन व्हेन नवाज शरीफ वाज द प्राइम मिनिस्टर, जब वो ऑल पावरफुल थे, जब वो नेशनल सिक्योरिटी के इजलास में बैठते थे, तो उनके एक तरफ राहिल शरीफ, एक तरफ DGISI, एक तरफ DGMO, एक तरफ वो पूछते नहीं थे कि भाई क्यों कर रहे हो मेरे खिलाफ साजिश, शर्म नहीं आती आपको, ये बंद करो साजिश। जैस्मीन मुल्क की सलामती के मामला जो होते हैं ना, मुल्क की सलामती के मामला सर, जाने के बाद धमकियां देने का क्या मतलब है, और सुने, मुल्क की सलामती के मामला और तरीके से डील होते हैं और सियासी मामला और तरीके से डील होते हैं, लेकिन बदकिस्मती ये हमारी कि जिस तरह सियासत के अंदर बैरूनी अनासरों की मदाखलत हो रही है और जिस तरीके से की जा रही है और जिस तरीके से ओपनली अब की जा रही है, 120 के इलेक्शन से लेके अब तक धरनों की सियासत, धरनों की पुष्पनाई, लेकिन इसको खुफिया हाथ क्यों कह रहे हैं आप, खुफिया हाथ मत कहें इसको, जब आप खुफिया हाथ कहते हैं तो पूरी दुनिया को पता है क्या, और आपने कहा कि मैं किसी के मुंह से खेलवाना चाहती हूँ, मैं नहीं खेलवाना चाहती, IB आपकी, ISI आपकी, फौज आपकी, हुकूमत आपकी, आईन आपका, सेनेट आपका, पार्लियामेंट आपकी, पंजाब आपका, सब कुछ आपका, उसके बावजूद अगर आप ये कहें खुफिया हाथ, गलत कह रही है, कुछ भी नहीं आपका, कुछ भी नहीं आपका, देखें पार्लीमेंट में, पार्लीमेंट में साक्षी अनासरों की कमी नहीं है, एक सेकंड सर, पार्लीमेंट में भी साक्षी अनासरों की कमी नहीं है, बिल्कुल होगी, पार्लीमेंट में ऐसे लोग बैठे हुए हैं जो दिन को पार्लीमेंट अटेंड करते हैं और शाम को जाके हाजिरियां देते हैं, अच्छा वो कह रहे हैं, एक सेकंड फिरदौस सुन ले, मुझे आवाज नहीं आ रही, क्या कह रही है, उस MI के ब्रिगेडियर होते हुए वो खुफिया में शामिल थे कि नहीं,
कौन से एमआई के ब्रिगेडियर? बीबी फिरदौस अवान आप जिस पार्टी में बैठी हुई है वो तो बैठी उन्हीं की गोद में है। किस नाम में किस जिले में लगाया गया वो खुफिया हाथों में आते हैं कि नहीं आते? आप जिन की बात कर रही हैं आपका लीडर उनकी गोद में बैठी बारी बारी बात करेंगे दिलाने के लिए वो स्टैंपिंग कर रहे थे बैलेट पेपर चोरी करके इनको दे रहे थे उस वक्त वो खुफिया हाथ में अच्छा, ठीक काम एक सेकंड फिरदौस ये आज वो रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं इनकी करप्शन पकड़ते हैं जेआईटी अच्छी नुमाइंदगी कर लेती है पीटीआई खुफिया हाथ खराब हो अच्छी नुमाइंदगी कर लेती है उन खुफिया हाथों की। सर कभी आप करते थे आज उन पे इल्जाम लगा रहे हैं कभी उस पे पूछना खुफिया पाकिस्तान में ही पैदा हुए ब्रिगेडियर रांझा साहब को किन खिदमात के सिले में ओहदा दिया गया वो खुफिया हाथ के उस वक्त के डीजी थे जब हो रहे थे चार जनरल वफाक में भी उनको कौन से सिले में दिया गया किस बेस पे लगाया गया वो ओहदा उनको चार जनरल वफाक में वजीर हैं उनको किस लिए दिया गया वो बता दें। इनको आदत है मैच फिक्स करने की इनको आदत है हमेशा दूसरों के कंधों पे बैठ के आने की तो ये समझते हैं कि दूसरे भी यही काम कर। मियां साहब का मसला ये है कि मियां साहब ने हमेशा मैच को फिक्स करके खेला अंपायर अपनी मर्जी के रखे आज उन्हें न्यूट्रल ग्राउंड में खेलना नहीं आ रहा न्यूट्रल ग्राउंड में उन्हें अपनी मर्जी से अंपायर आजकल इमरान खान मैच फिक्स करके फिर रहे हैं आजकल इमरान खान मैच फिक्स करके फिर रहे हैं का हिस्सा जैस्मिन। अच्छा तीन लोग मैंने आइडेंटिफाई कर लिए खुफिया हाथ एम्पायर और फिक्सर और आज ब्रेक ले लेते हैं उसके बाद वाजे तौर पर एक बात पूछ लेंगे कि आखिर ये टेलीफोन कॉल कहाँ से जा रहे हैं कौन कर रहा है। वेलकम बैक डीजी आई एस पी आर के अभी थोड़ी देर पहले टिकट चले कह रहे हैं वजीरिस्तान में और दीगर जगहों पे हक्कानी नेटवर्क के खिलाफ जो भी ऑपरेशंस हुए हैं उसकी बड़ी तफसील जो है वो शेयर की जाएगी। सेनेटर कामिल अली आगा साहब ये बताइएगा कि सेनेट में जब आए थे चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ तो उनसे भी ये धरने से रिलेटेड सवाल हुआ था तो उसके बाद सारे सेनेटर्स ने क्यों कहा तीन घंटे उनसे सवाल जवाब करने के बाद हर तरह के उनसे क्वेश्चन करने के बाद ओहो जी बड़ी अच्छी ब्रीफिंग थी वी आर टोटली सैटिस्फाइड। वहां क्या सेनेटर्स ने पीएमएलएन के खड़े होकर कहा कि प्लीज अपने वापस जाएं जीएचक्यू में दफ्तर में और अपने सबॉर्डिनेट्स को बोलें जो खुफिया हाथ है कि स्टॉप कॉलिंग अस। मारी जैस्मिन देखें मैं हकीकत बयान करता हूं कि वो ब्रीफिंग वाकई मैं समझता हूं जितने बोल्ड अंदाज में और वाज़े अंदाज में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने सेनेट को दी उसके बाद तमाम लोग सेटिस्फाई थे सिर्फ चंद लोग जो पीएमएलएन के थे और वो ब्रीफ किए गए हुए थे पहले से उनको वो ब्रीफ दिया हुआ था कि ये सवाल आपने करने हैं धरने वाला सवाल भी उनमें से एक ने किया लेकिन उसका भी जवाब जो है इतना सेटिस्फाइड जवाब दिया उन्होंने मुतमिन कर दिया सारे हाउस को बड़े वाज़े अल्फाज के अंदर उन्होंने जो जवाब दिया मैं समझता हूं एक जो एक मुहब्बे वतन आर्मी चीफ हो सकता है उसका जवाब था और उसके ऊपर इनके ऊपर कोई जवाबुल जवाब नहीं था और इन्होंने सेटिस्फेक्शन का इजहार किया मुतमिन हुए और कहा तारीफ की उनकी उन पांच लोगों ने भी तारीफ कर दी और उसके बाद मेरे ख्याल में कोई बात नहीं थी जो बाहर आके उन्होंने जिस किस्म की लीकेज की वो आपने देख लिया yes. कि वो वही लोग थे तो चले सर ओवर एंड अबव सेनेट ठीक है सेनेट निकल के भी उन्होंने फर्स्ट क्रिएट किया अदरवाइज परफेक्टली उनका ब्रीफ जो था वो बेहतरीन था। अच्छा सर उनका ब्रीफ बेहतरीन था सेनेट सैटिस्फाइड मैसेज भी अच्छा गया मैसेज भी अच्छा था सेनेट भी सैटिस्फाइड था। मुझे ये बता दें पिछले चार साल के ऐसे कौन से राज हैं जो नवाज शरीफ साहब इस्लामाबाद में आके देना चाहते हैं सबूतों के साथ। ये तो बिल्कुल मैं समझता हूं कि एक मजीद एक फस क्रिएट करने वाली बात है और उस नैरेटिव को जो अमेरिका का नैरेटिव है इंडिया का नैरेटिव है अफगानिस्तान का नैरेटिव है उसको बढ़ाने की बात है और उसी किस्म की थ्रेड और बारगेनिंग पोजीशन में आने के लिए
کہ مجھے اسٹیبلشمنٹ جو ہے میرے ساتھ بارگیننگ کرے اور میں کرپشن کے جو احتساب کا سارا سلسلہ ہے اس سے بچ نکلوں. اس کے علاوہ کوئی بات نہیں ہے قطعی طور پہ. اگر راز والی بات تھی تو میں نے آپ کو بتا دی ہے اسامہ بن لادن سے انہوں نے 1.5 ارب روپیہ لیا جس میں سے 27 کروڑ روپیہ انہوں نے لگایا بے نظیر بھٹو کی الیکشن کمپین کے اندر, اس کی حکومت کو ٹیپل کرنے کے لیے, ٹوپل کرنے کے لیے جو انہوں نے 27 کروڑ لگایا. باقی یہ کہاں لگایا اس کا حساب دے دیں, آج ان کا نیریٹو پتا چل جائے گا یہ کتنے محب وطن ہیں اور کتنا اپنے گھر کو صاف کرنا چاہتے ہیں یہ بھی پتا چل جائے گا. یہ تو سارا وہ موقف ہے جو ملک دشمن ہمارے خلاف کر رہے ہیں, امریکہ کر رہا ہے, انڈیا کر رہا ہے, ہمیشہ سے کر رہا ہے. مودی کو تو ملتے ہیں یہ جاتی عمرہ میں خود بلا کے اکیلے, آپ دیکھیں نا صاحب یہ جو ابھی الزامات لگائے یہ ملاقاتیں کرتے رہے. میں ان کی باتوں کا جواب دے دوں, وہ جو پیسوں کی بات کر رہے ہیں اس میں چودھری شجاعت صاحب کا آدھا حصہ تھا. نیازی صاحب جو ہے یہ نیازی صاحب جوں ان کی بزرگی آ رہی ہے یہ ذہنی طور پہ مخلوط الحواس ہوتے جا رہے ہیں, ان کو سمجھ نہیں آ رہی. جناب آغا صاحب آپ اپنے آپ کو سنبھالیں, نواز شریف آپ اپنے آپ کو سنبھالیں, چودھریوں کے ملازم نوکر چودھریوں کا اپنے آپ کو سنبھالو, نواز شریف آپ کو سنبھالو. نواز شریف تھا آپ کو بھول گیا, آپ ابھی کہہ رہے ہیں بھول نہیں گیا میں چودھری شجاعت کا ملازم ہوتا ہوں جا رہا ہے ادھر سے تنخواہ لیتے ہو تم جو ہمیں بکتر تنخواہ لیتے ہو چودھری شجاعت سے اس نے ہمیشہ چودھری شجاعت سے تنخواہ لیتے ہو تم کیا کیا ہے چودھری شجاعت سے تنخواہ لیتے ہو تم مفاد پرستی کی تنخواہ لیتے ہو چودھری شجاعت سے اپنے بچوں کو چپ چپ بن کے لال لگا ہوا ہے بڑا انٹلیکچوئل کس کا چل رہا ہے بیٹھ کے ارب روپے کے جانتا ہوں تمہیں میں تمہاری ساری اوقات جانتا ہوں گا کاروبار بیرون ملک کروا کے دیے ہیں اس کی حکومتری اس کی حکومت یونائیٹڈ یونائیٹڈ کنگڈم میں بات کروں اس کی سر ایک سیکنڈ اب خاموش ہو جائیں پلیز باری باری بات کرتے ہیں پلیز خاموش ہو جائیں ذرا ایک سیکنڈ تحمل کے ساتھ انعام اللہ نیازی صاحب مجھے یہ بتائیں نواز شریف صاحب آ کے واضح طور پر بتا آپ کہہ رہے ہیں نا سب لوگ بار بار یہ کبھی تو ختم ہونا چاہیے کبھی تو ختم ہونا چاہیے تو یہ مطلب ان کو اس طرح اتنا زیادہ ٹیمپریچر اپ کرنے کی کیا ضرورت ہے وہ ہی شوڈ جسٹ برنگ دی ایویڈنس اینڈ پٹ اٹ آن ایئر کہ یہ ایویڈنس ہے آپ کے دو تین سوال جو تھے ان کا میں ساتھ ساتھ جواب دیتا جاؤں جہاں تک چیف آف آرمی اسٹاف صاحب کی بات ہے ان کی سنسیئرٹی لائلٹی اور ان کی نیٹنیس میں کسی کو شک نہیں ہے ایک بات ٹھیک اور دوسری بات یہ ہے کہ جو انہوں نے بریفنگ دی سینٹ کے اجلاس میں میں سمجھتا ہوں کہ ویری ویل مینجڈ اینڈ ویری ویل مینرڈ اینڈ بڑی اچھے طریقے سے انہوں نے سب باتوں کا جواب بھی دیا اور اچھے طریقے سے پریزنٹیشن بھی ہوئی ٹھیک ان کی بات نہیں ہے بات یہ کرنے والی کہ کچھ ایریاز کے اندر جو شرارتیں ہو رہی ہیں ان شرارتوں کو بھی چیف صاحب کو دیکھنا چاہیے کہ وہ شرارتیں کیسے ہو رہی ہیں اور کس انداز سے ہو رہی ہیں ایک بات دوسری بات یہ ہے کہ جو نواز شریف صاحب نے بات کی یہ ڈانلی کا نیریٹو ہے دیکھیں آپ بیچ میں آگا مت بولو آگا صاحب مت بولو ڈانلی کا یہ ملک دشمنی ہے آپ مت بولو ملک دشمنی ہے آپ مت بولو بیچ میں یہ ملک دشمنی مت بولو بیچ میں میں آپ کو بات نہیں کرنے دوں گا بس اب میں خاموش ہو جائیں یہ چونکہ چنانچہ بہت اچھا چنانچہ چودھریوں کا نوکر ملازم چونکہ چنانچہ چودھریوں کا ملازم چونکہ تو بس کریں کی اوقات نہیں اور بات کرتا ہے کیا ہو گیا انعام اللہ نیازی صاحب لیٹس ناٹ گیٹ پرسنل ہم بات اب کیوں بیچ میں دخل دے رہے ہیں میری بات میں اچھا خاموش ہو جائے آغا صاحب آپ بھی خاموش ہو جائے پلیز آپ بھی خاموش ہو جائیں سر میرا سوال یہ ہے کہ بہت اچھی بریفنگ تھی ابھی آپ نے ایک بات کی یہی بات اس دن سعد رفیق صاحب نے کی جس کا جواب ڈی جی آئی ایس پی آر نے جب دیا تو سعد رفیق صاحب نے 50 ٹی وی چینلز پر جا کر اپنی ایکسپلینیشن دی کہ میری چیز کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ سمجھا گیا کیا آپ مجھے یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے ملٹری چیف کے انڈر کمانڈ اینڈ کنٹرول کے ان کو نہیں پتا کیا ہو رہا ہے کسی کے مجال ہے کہ وہ شرارت کر سکے اور ان کو پتا نہ ہو کیا کہہ رہے ہیں آپ یہ بات ہے دیکھیں جیسمین میں آپ کو ایک بات بتاؤں بھائی یہ کرنے والی یہ ضروری نہیں ہے کہ اس میں فوج کو ملوث کیا جا رہا ہے کچھ ایریاز ایسے بھی ہوتے ہیں جو سویلینز رابطے میں بھی ہیں سویلین رابطے جو ہے نا جس وقت شرارت کرنے لگ جائے نا تو اس میں یہ صورتحال ہوتی ہے اور سعد رفیق نے بڑی ٹھیک بات کی ہے کہ ان کی بات کو کانٹیسٹ سے ہٹ کے بات کی گئی ہے سعد رفیق نے بالکل ٹھیک بات کی ہے ایک بات دوسری بات یہ آپ جو کہہ رہی تھی نا نواز شریف صاحب نے جو اپنا سازشوں کی بات کی ہے دیکھیں جس وقت یہ ساری صورتحال قابو سے کنٹرول سے باہر ہو جاتی ہے اور حد سے بڑھ جاتی ہے
तो वहां फिर बोलने का और इनको एक्सपोज करने का इन चीजों को वक्त आ जाता है। अभी भी वक्त है, साजिशों को अभी भी वक्त है, अभी भी वक्त है कि इन चीजों को इस मुल्क की खातिर, इस मुल्क की सलामती की खातिर और इन सारे अपना जो इंस्टीट्यूट्स हैं उनकी अपनी जात की खातिर इन चीजों को संभाल लिया जाए, बहुत बेहतर रह जाएगा। अदरवाइज ये चीजें जैसे जैसे एक्सपोज होना शुरू हो जाएंगी ये बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाएंगी इस मुल्क के अंदर। और हम इन चीज हाँ कि इसके मुल्क के लिए, मुल्क की बात कर रहा हूं मैं। अच्छा ओके। और रिस्पॉन्सिबल वो लोग होंगे जो जो ये सारी सूरत हाल में मुलव्वस हैं, वो लोग रिस्पॉन्सिबल होंगे। वैसे आप जानते नवाज शरीफ रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। आप जानते नवाज शरीफ अगर उनको एक्सपोज करता है उन कुवतों को, ओके एक्सपोज करता है तो नवाज शरीफ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं आती। अच्छा ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी इस मिशन पे शुरू है। ओके वो ये कह रहे हैं कि अच्छा सर आपने एक बात की कि कुछ सिविलियंस इसमें आ जाते, तो लेट मी क्लियर दिस कि सिविलियंस आर नॉट अकाउंटेबल टू द चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ, ना वो फौज के सरबरा है, सिविलियंस के नहीं। तो डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा, लेट्स से कि ये कह रहे हैं कि आप लोग आजकल लाडले हैं और आपके मीटिंग्स, फोन कॉल्स, चीजें आप एस्टेब्लिशमेंट के लाडले हैं, किसी को यू नो लाइक क्लीन स्लेट दी दी जाती है, दिलवा दी जाती है, अगले इलेक्शंस की तैयारी करवाई जा रही है। फिरदौस आपको आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है जी। यस्मीन देखें, मैं नियाजी साहब को सुन रही हूँ, ये एक पॉलिटिकल वर्कर हैं और एक स्ट्रगल है इनकी, और मैं इनकी पॉइंट ऑफ व्यू को सुनने के बाद इस नतीजे पे पहुंची हूँ कि देखें इस वक्त नवाज शरीफ का मफाद, सियासी मफाद इन्होंने कौमी मफाद से ज्यादा सुप्रीम कर लिया। ठीक। इंडिविजुअल के साथ लॉयल्टी इन्होंने सुप्रीम कर ली पाकिस्तान की लॉयल्टी को कम्प्रोमाइज करके, और इन्होंने इस वक्त जो है ये तासर दिया कि नवाज शरीफ का नैरेटिव जो है वो वेल डायरेक्टेड है और वही एक मुहिबे वतन पाकिस्तानी है, बाकी तमाम अदारे जो हैं वो पाकिस्तान मुखालिफ हैं और अवाम के खिलाफ साजिश कर रहे हैं और पाकिस्तान के खिलाफ साजिश कर रहे हैं। ये बदकिस्मत पहलू है और बदकिस्मत सिनेरियो है कि एक पॉलिटिकल वर्कर बैठ के वो इस किस्म की गुफ्तगू करे जिसमें वो अपने अदारों को कंट्रावर्शल करे और उनको मिलायन करे और उनको इस किस्म की पॉलिटिसाइज करके नैरेटिव में ले जाए कि वो ये भूल जाए ये चार साल के क्या प्रूफ होंगे। सलामती जो है वो सबसे पहले प्राइम एजेंडा, बाकी सारी चीजें उसके बाद आती हैं। मैं नियाजी साहब से ये गुजारिश करती हूँ कि जो असगर खान केस में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया और उसमें ISI से पैसे लेने का बकायदा जो है वो केस का वर्डिक्ट और उस हवाले से जो शख्सियात और किरदार उनका तयन हुआ, ये अच्छी तरह से बता दें कि वो एस्टेब्लिशमेंट का लाडला कौन था जिसको ISI ने पैसे दिए और IGI बनी और उस वक्त पॉलिटिकल गवर्नमेंट को मिलायन करने के लिए जो हथकंडे और जिस किस्म का आला वारदात नवाज शरीफ इस्तेमाल होके बने, उस वक्त वो अनोखे लाडले किसके थे और उस वक्त उन्हें आयन की हुक्मरानी और कॉन्स्टिट्यूशन की सुप्रीमेसी क्यों नहीं याद थी। दूसरी बात ये कि तालिबान जो है, मियां नवाज शरीफ अभी हुकूमत में आए नहीं थे तो वो कौन से तालिबान थे जो ये बात कह रहे थे कि हम नवाज शरीफ की सेरे सरपरस्ती मुज़ाकरात करने पे तैयार हैं और वो उनकी लीडरशिप को ऑन करते हुए मुज़ाकरात की तरफ जाना चाहते थे। वो कौन से दहशतगर्द थे जो नवाज शरीफ के साथ रवाबत में थे? ओसामा बिन लादन का ताल्लुक किसके साथ था और वो किस नैरेटिव को बिल्ड करता रहा? और ये सारी चीजें जो है देखिए तारीख का हिस्सा है, आगे बढ़ना है। नियाजी साहब कमेंट करेंगे आप इसमें? देखिये फिरदौस आशिक अवान साहिबा के साथ मैं इस बारे में क्या बात करूंगा, क्योंकि जो इतनी बोली बन के बैठी हुई है और जो ये फरमा रही हैं कि ये मुल्क की फलां प्रॉब्लम हो गई, फलां ये सारी नुमाइंदगी जो हो रही है और जो लाडलों की बात हो रही है, लाडले इस वक्त दो है, एक नहीं है लाडला। अच्छा। एक लाडला जरदारी है और दूसरा लाडला इमरान है। मैं हमेशा से एक बात समझ रहा हूँ कि जरदारी साहब की जबान का तब्दील होना और इमरान खान का इन्हीं बातों पे स्टैंड लेना, जिस बात पे फिरदौस आशिक साहबा स्टैंड ले रही हैं, और मैं इन बातों को और क्या कह सकता हूं कि पॉलिटिकल वर्कर हैं तो फलान हैं तो ठीक है। देखें बात सुने, बात यह है फिरदौस आपको भी पता है मुझे भी पता है कौन किसके पीछे क्या कर रहा है और कौन किसकी चूसनी लेके उसकी गोद में बैठा हुआ है, हर किसी को पता हुआ है।
और मैं सिर्फ सिंपल सी बात बताऊंगा जी कि ये हालात ज्यादा देर तक नहीं रहेंगे। ठीक, ये इनको एक्सपोज होना ही होना है और इनको एक्सपोज होके अपने अंजाम मंतकी अंजाम तक भी पहुंचना है। और ये जितनी नुमाइंदगी फिरदौस आशिक अवान साहब या पीटीआई कर रही है उसकी सारी सूरत हाल का टाइम खत्म हो चुका है, अब नजदीक आ गया और ये इंशाल्लाह ताला चंद अरसे ज्यादा अरसा नहीं गुजरेगा सारी चीजें एक्सपोज होकर बाहर आ जाएंगे। और मैं सारी सूरत जहां तक बात है वर्डिक्ट की बात कर रही है फिरदौस आशिक, इनको ये नहीं पता कि सुप्रीम कोर्ट में केस पेंडिंग है, सुप्रीम कोर्ट में केस पेंडिंग है, वर्डिक्ट नहीं आई और ना उस पे किसी पे एलिगेशन फिक्स हुई है, अभी सिर्फ ब्लेम गेम है। सेनेटर साहब एक बात बताइएगा सर, रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स होगी? आपको लगता है कि नवाज शरीफ साहब ने आज ये वार्निंग दी है तो कुछ अरसे में शायद वो ये सबूत वगैरह ले आए फिर उनके खिलाफ जिनके खिलाफ वो बात कर रहे हैं? मेरे ख्याल जरूर लाएंगे अगर ये चीजें खत्म ना हुई। उनके खिलाफ इतना कुछ है, इतना कुछ है उनके खिलाफ, उन्होंने जो पाकिस्तान की सियासत के अंदर गंद और यार जो चौधरी ने लूटे लाहौर को पंजाब को जो चौधरी साहब ने लूटे जमीनों उन्होंने मलायन किया जो उनको चोरों ने लूटा है की अफवाह को गुजरात के जो चोरों ने लूटा जो पंजाब में लाहौर में डकैतियां डाली है मोरस इलाही ने वो सारी दुनिया के सामने आ चुका है। यार कोई शर्म आनी चाहिए इस बारे में, इन्होंने क्या बात करी है लेकिन अभी ये गंद डाल रहा है, ये अपनी इसकी असलियत ये है डाल रहा कि मैं ये चार जमाते बदल के फिर मिलने कर रहा हूँ वापस नवाज शरीफ के गोटे पकड़ के आ गया है और ये अब फिर चाहता है कि इसको मिले लेकिन ये अपनी पार्टी में नवाज शरीफ भी इसको गोली लगाता इसको गोली लगाने दे रहा और अपनी पार्टी तेरे बाप की पार्टी है तो छोड़ो इस बात को, मुझे पता है मुझे पता मतलब मुझे का नाम तो आपके करेक्टर का भी पता है लेकिन मैं इतना गंदा नहीं हो सकता कि नहीं चला सकती सॉरी क्योंकि आप लोग पर्सनल हो रहे हैं और पता नहीं क्या क्या कह रहे हैं एक दूसरे को, इस तरह मामला नहीं चल सकते। आई रियली हैव टू क्लोज द शो बट माजरत के साथ हम बात क्या कर रहे हैं, आप लोग कहाँ बात को लेके जा रहे हैं, मुझे शो क्लोज करना होगा कामिल अली आगा साहब आप और इनामुल्ला नियाज़ी साहब बिकॉज यूर गेटिंग पर्सनल। डॉक्टर फिरदौस थैंक यू वेरी मच, अपना ख्याल रखिएगा नाजीन, मजीद अपडेट्स के साथ ऑन हकानी नेटवर्क एंड द ऑपरेशंस, आई विल सी यू अगेन टुमारो, अल्लाह हाफिज़।